अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ट्रू मैन प्लम्बिंग के चैनल में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे प्रेशर पंप के नुकसानात और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। सबसे पहले हम बात कर लेंगे कि इसके कौन कौन से फ़ायदे होते हैं। इसके फ़ायदे में शामिल आपका प्रेशर बढ़ जाता है पंप लगाने से। और दूसरी बात, अगर आपके घर में टंकी से पाइप कम आ रहे हैं, जो मेन पाइप होते हैं, तो उधर आप प्रेशर पंप लगा सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट फ्लोर पे आपका प्रेशर बिल्कुल कम होता है। तो प्रेशर पंप लगाने से आपके प्रेशर का मसला तो बिल्कुल हल हो जाता है, लेकिन इसके साथ साथ इसके नुकसानात भी हैं। क्योंकि अगर आपके पाइप किसी नकारा कंपनी के डले हुए हैं, जो मतलब कि उसकी मियाद थोड़ी होती है, और किसी अच्छे प्लम्बर ने जोड़ लगाए होते हैं जो लीकेज कर जाते हैं, तो उधर फिर ये नुकसान करता है, क्योंकि ये पाइप फाड़ देता है या कोई जोड़ लीक कर देता है। कनेक्शन पाइप्स जो होते हैं, जो कमोड को और फ्लश टैंकियों को लगे होते हैं, तो ये वो भी कुछ अरसे बाद लीकेज करना शुरू कर देते हैं, मुस्लिम शावर्स वगैरह। और आपको तकरीबन क्वार्टर हार्स पावर से आधी हार्स पावर की मोटर लगानी चाहिए। ये प्रेशर को मेंटेन रखती है। तो अगर इससे ऊपर की मोटर आप लगाएंगे तो वो आपके पाइप को फाड़ देगी, क्योंकि इधर पीपीआर होता है इस्लामाबाद में, तो इसलिए वो कई जगह पे लोग जो भी ठेकेदार वगैरह या इन्वेस्टर हैं, वो पाइप की क्वालिटी जो कम होती है वो पाइप लगाते हैं। तो ये ध्यान रखना है आपने कि आपका पाइप जो है वो डैमेज ना हो। और स्विच जो होता है ऑटोमेटिक, उसकी क्वालिटी का भी आपने ध्यान रखना है, वो किसी अच्छी कंपनी का लगाएं। ये जो हमने इधर लगाया है, ये जो वीडियो में आपने देखा है, ये घटिया तरीन क्वालिटी है, कॉपी एस्पा। और ये स्विच जो है, ये बिल्कुल 2 नंबर स्विच है। ये एस्पा की कॉपी है। तो मालिक साहबान से भी गुजारिश है कि अगर आप काम करवाते हैं किसी बंदे से, तो उसको एक अच्छा सामान प्रोवाइड करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू।